एक ट्रेन पाकिस्तान से इंडिया की ओर आ रही थी, लेकिन तभी चेकिंग के दौरान ट्रेन के डब्बे के अंदर बहुत सारे मरे हुए कुत्ते मिलते हैं, जिसे देखकर पहले तो पुलिस वालों को कुछ समझ नहीं आता, लेकिन बाद में जब सच्चाई का पता चला तो सभी के होश उड़ गए। तो एक ट्रेन पाकिस्तान से इंडिया की ओर आ रही थी, लेकिन तभी ट्रेन की चेकिंग के दौरान पुलिस वालों को ट्रेन के एक डब्बे के अंदर 15 मरे हुए कुत्ते मिलते हैं। लेकिन जब पुलिस वालों ने कुत्तों को ध्यान से देखा तो पता चला कि इन कुत्तों के पेट में कोई खतरनाक चीज छिपाई हुई है। उसके बाद जब उन पुलिस वालों ने कुत्तों के पेट को काटा तो कुत्तों के पेट में जो निकला उसे देखकर पुलिस वालों की आंखें फटी की फटी रह गई। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप भी हनुमान जी के सच्चे भक्त हैं तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय हनुमान जी लिखना ना भूले। तो कुत्तों के पेट में बारूद मिलता है।